ਜੰਮੂ 'ਚ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਫਿੰਡਰਾ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪੋਸਟਰ ਫਾੜਨ ਲੈ ਕੇ ਪੜਕੀ ਹਿੰਸਾ 'ਚ ਚੱਲੀ ਗੋਲੀ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਕੱਲ ਤੋਂ ਜੰਮੂ 'ਚ ਸਿੱਖ ਪਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਵਿਚਕਾਰ ਤਣਾਅ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਚੜ੍ਹਪੇ ਮਾਰੇਗੇ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਮੌਤ 'ਤੇ ਦੁੱਖ ਜਤਾਇਆ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਜ਼ਖਮਾ ਤੇ ਮਰਹਮ ਚਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇdਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਬੜੀ ਦੁੱਖ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਜੰਮੂਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੇਂ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਕੀ ए, जो गोली चलने के कारण आ, उसकी मौत हुई है उस पर श्रोमणी कल दल दुख जताता है बहुत हृदय वेद की ये घटना है और जहां तक जब भी छह जून आती है तो पूरी दुनिया में सिख समुदाय गल्लूगारा दिवस जो मनाती है और सिख हिस्ट्री में तीन गल्लू गारे हुए हैं जिनको हम सिख नस्ल कुशी से जोड़ते हैं एक बड़ा गलुगारा हुआ था एक छोटा गलुगारा हुआ था और जून चौरासी वाला एक गलुगारा हुआ था जिसमें सिख समुदाय को सबक सिखाने के लिए उस समय के जो हुकूमतें हैं उन्होंने सुख सिखों पर हमला किया और सिखों की नस्ल कुशी की और जून चौरासी भी जो है शायद जून है ए, इस दिन को समर्पित होती है और समुची सिख कम्युनिटी इस दिन को रो के तौर पे उन शहीदों को जो उस समय श्री दरबार साहब के अंदर गोलियों से टैंकों से तोपों से जिनका कत्ल कर दिया गया था उनको याद करती है उनको अपने श्रद्धा सुमन भेंट करते हैं और जो जे के में घटना हुई है तो कोशिश करनी चाहिए सरकारों को कि सिखों के जो जख्म है उन पे मरहम लगाने की उन, उन उनके जज्बातों को भड़काने की कोशिश मत कीजिए क्योंकि सिख कम्युनिटी बहुत जज्बाती है इनको इनको प्लोस कर तो आप कुछ भी कर सकते हैं इनके जब इनके साथ खेलने की कोशिश करोगे ये आग से खेलने के बराबर है और आग से जो पहले नुकसान हुआ है जो अस्सी के दहाके में मैं पूरी पूरी सरकारों को और हिंदुस्तान सरकार को विनती करूंगा कि सिख मरहम चाहते हैं जख्म नहीं चाहते जैसे जख्मों को खरीदने की कोशिश मत कीजिए और के में खरीदा